तो हाय गाइस, क्या हाल है आप सबके। तो मैं आज एक और ब्लॉग में आ गया हूँ। और आप लोगों को मैंने जैसा कहा था कि मैं जिम वगैरह जाऊँगा, डाइट अच्छी खाऊंगा, तो वो मेरे से हो नहीं पा रहा। ट्राई करते हैं। बाकी मैंने मैगी बनाई थी, खा रहा था। मेरे पास तुम हो, मुझे और क्या। तो गाइस अभी हम देख रहे थे आरुष भोला का ब्लॉग। भाई साहब अल्टीमेट है यार। मैं मतलब अभी मैं आपको टाइम दिखाता हूँ, ये देखो। ओए, एक तो मेरा वॉलपेपर 4:18, सुबह के 4:18 हो रहे हैं। और उसके बाद मैं आरुष भोला का ब्लॉग देख रहा था। मतलब भाई मन तो ऐसा करता है कि मैं यही ब्लॉगिंग स्टार्ट कर दूं, बट घर वाले घर से बाहर निकाल देंगे। हाँ ठीक है, पर भाई बेस्ट ब्लॉग, मतलब जितना मतलब मज़े आते हैं ना, जितने मज़े आते हैं इसका ब्लॉग देखने में। भाई लव यू है यार, भाई को बिल्कुल लव यू है। तो गाइस तो फिर से हेलो। और अभी मेरे को इतना ज़रूरी काम आ गया था, मैं स्कूटी पे जा रहा हूँ। तो क्या ज़रूरी काम, मैं आपको सच्ची बताऊँ तो क्या हुआ, घर में मेरे को पीनी थी चाय। ठीक है, सीधी सी बात, मतलब कॉफ़ी या चाय जो भी मन करता वो पीता। जितनी देर में मैंने दूध निकाला उतनी देर में पूरा पतीला नीचे, और सुबह उठ के मैं खाऊंगा गालियाँ। तो गाइस ये देखो कितना प्यारा सजा रखा है इन्होंने गुरुद्वारा। और अब मैं घर जाके खाऊंगा गालियाँ। तो अब मैं जा रहा हूँ बस स्टैंड पे दूध लेने। वैसे कहते हैं लौंडियों वाली हरकतें। ये गोवा गया था और फोटोज़ सिलेक्ट कर रहा है जो इसने पोस्ट करनी है सोशल मीडिया पे। डिलीट कर रहा हूँ। डिलीट भी कर रहा है और चेक भी कर रहा है और दिखा रहा है, देखो हमने ये खाया था, हमने वो पिया था, है ना भाई। तो भाई आ गया था मैं भैया के पास, इन्होंने फ़ोन मेरा एक्टिवेट वगैरह करके रख दिया है। तो मैंने 500 वाला ले लिया था, स्टोरेज उसमें आ नहीं रही थी, तो प्रो ही लिया मैंने अब। और ये हैंडी सा भी है थोड़ा। चलो बाय बाय, थैंक यू। तो भाई हम फिर से आ गए थे सत्या कम्युनिकेशंस पे आ गए थे। तो जिसको ही फ़ोन लेना हो, रोड की सत्या कम्युनिकेशंस, प्रेम मंदिर बिल्कुल साइड में आ जाना लेने। और इसने ये लिया है, कौन सा है, 15+, क्योंकि ये तोड़ दिया था इसने अपना यहाँ से। बोलो अंकल, लो भाई। तो गाइस जो जो यहाँ से आके फ़ोन लेके जाएगा उसको घेवर भी मिलेगा, ठीक है। और हाँ भाई फोल्ड 6 आ गया है, तो आ जाना यहाँ पे, मैं बाकी डिटेल्स डाल। गाइस हम जा रहे हैं दिल्ली पापा के काम से, और अभी चलते हैं। और मैं पहली बार ट्रेन में जा रहा हूँ आज, पहली बार ट्रेन में जा रहा हूँ आज। मैं तुम्हें पूरा ब्लॉग दिखाता हूँ। छोड़ने आया भाई, सुबह सुबह उठ के हिम्मत है, जा रहा हूँ अब। दिखाता तुम्हें पूरा आगे का। हाथ में आ गई थी कि हम लेट हो गए हैं, और हम लेट हुए नहीं हैं, बल्कि 24 मिनट और लेट है ट्रेन हमारी। और मैं पहली बार ट्रैवल कर रहा हूँ, तो मैं भागते भागते आया था वहाँ से, टपरियों से टाप के। चलो बैठ के दिखाता हूँ तुम्हें। नई दिल्ली वाली भाई हमारे वाली है, 12:56। देख आ रही है तो बैठ जाएंगे, हम भी वेट करेंगे। आ रही है तो हम भी बैठ जाएंगे, और क्या। स्टेशन पे हमारे नए नए पैसेंजर, ये देखो जा नहीं रहे, घर नहीं जा रहे, ट्रेन में घूमना है। तो गाइस वैसे तो मेरी विंडो सीट थी 80 नंबर पर, वहाँ पे आंटी को लिटा दिया है क्योंकि उल्टी आ गई थी ने। भाई मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस है, अभी तो बहुत ख़राब जा रहा है, बाकी देखते हैं क्या होता है क्या नहीं। 18 नंबर थी मेरी, AC में मिली नहीं। तो फर्स्ट एक्सपीरियंस था। आंटी जी को उल्टी आ रही थी, हम इधर शिफ्ट हो गए, बिल्कुल फंस के बैठे हैं। अब पता नहीं कैसे जाता है, अभी पहले आते आते ही उल्टी कर दी इन्होंने। अब मैं क्या कहूँ, फंस के बैठे हैं भाई। मुझे ना बहुत मार पड़ने वाली है, यहाँ इन आंटी की बातें ख़त्म नहीं हो रही हैं, बिल्कुल भी ख़त्म नहीं हो रही। और भाई साहब 1 घंटे से सर चाट गई हैं, लिटरली सर चाट गई हैं अपनी बहू की बुराइयाँ कर करके। जी तो ये वाले भैया हैं ना, ये अभी रील्स देख रहे थे, और धीरे धीरे बोलना पड़ रहा है उनको। रील्स देख रहे थे, उन्होंने एक लड़की की रील दिखाई, उसे फॉलो मार लिया। मतलब डेस्परेशन देखो भाई, उन लोगों लड़कियों की डेस्परेशन देखो, डेस्परेशन भाई। ये देखो हम किसी स्टेशन पे आ गए हैं, पता नहीं अंदर तो आंटी ने उल्टी कर दी, बैठा भी नहीं जा रहा। अब क्या करें यार, अब यार हद, कुछ कह भी तो नहीं सकते ना, मजबूरी है, क्या करें। क्या ना, तो भाई बारिश आ गई है, तो वो आगे बहुत तेज करके डब्बा तो चेंज कर लिया, पर 10 डब्बे आगे सबसे आगे वाला मिला है, और मेरा सबसे पीछे लगा। तो मेहनत देखो एक बार, 4 हो गई, 4 ब्रेड ऑमलेट। हाँ जी, तो डब्बा चेंज करने में भूख लग रही थी, मैंने आलू का परांठा मंगा लिया था, और अब इसे खा भी रहा हूँ। ठीक ठीक था, ज़्यादा अच्छा तो था नहीं, क्या झूठ बोलूँ, बट हाँ ठीक है, खा लिया मजबूरी में। अब चलते चलते बैंड बज गया और नहीं चला जा रहा। पार्किंग से इतनी दूर है ना टर्मिनल 2,
क्या हो रहा हूँ। आई गए थे हम, सरप्राइजिंगली प्लान बना मुंबई जाने का, तो मैं सुबह दिल्ली आ भी गया था, नहीं तो मैं ना आता। इतनी तेज़ भूख लग रही है, कुछ समझ ही नहीं आ रहा क्या खाया जाए। जब ऐसा होता है ना, जब तेज़ भूख लगती है तब समझ नहीं आता कि क्या खाया जाए। ये देखो, ये देखो, देखते हैं क्या कुछ ढंग का मिले। ढंग का है ही नहीं कुछ, सब्वे खाने का मन नहीं है, और पिज़्ज़ा हट है, और क्या खाएं, रोटी सब्जी तो क्या ही खाएंगे। अब लास्ट ऑप्शन है, यही बचा था, देख लो, तो यही खाना पड़ता, तो अब खा रहे हैं, मजबूरी है, दिन में दूसरी मजबूरी। चार्जिंग पे लगा के जा रहा हूँ उधर खाना खाने। अभी आपको फ़्लाइट में जाने वक्त कंटिन्यू करता हूँ। ब्लॉग एयरपोर्ट के अंदर है, बस चल रहे हैं, अभी फ़्लाइट में जाने का टाइम हो रहा है, तो अंदर बैठ के दिखाता तो मैं पूरा ब्लॉग। बने रहो, जुड़े रहो, देखते रहो, क्योंकि आज से मेरा न्यूज़ रिपोर्टर भी हूँ। चलो चलते हैं, बोर्ड करते हैं। तो भाई सब लोग सुन लो ध्यान से, कभी कभी ना कलेश हो जाते हैं ज़िंदगी में, तो निकलना नहीं चाहिए ज़बरदस्ती। आज इतना बोरिंग डे था ना, इतना बोरिंग डे था, मैं क्या बताऊँ। मैं पहले सुबह ट्रेन में इतना पछताया, फ़्लाइट में इतना पछता रहा हूँ, इतना वेट करना पड़ रहा, 2 घंटे डिलेड थी। अब मुंबई का मौसम भी भाई बिल्कुल लड़कियों के दिमाग और दिल की तरह होता है, कुछ नहीं पता होता क्या हो जाए क्या नहीं। तो बारिश इतनी तेज़ आ रही थी, 1 घंटा डिले हुई हमारी फ़्लाइट, और फिर हम पहुँचे मुंबई। बाकी अगले ब्लॉग में कंटिन्यू करता हूँ। होप आपको अच्छा लगा होगा। बाय बाय।